बबलू जी, आपका फ़ोन बज रहा है, जल्द से जल्द फ़ोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। बबलू जी, पिकअप द कॉल। आपको चाहने वाला चाहे दिल से याद किया है, आपको चाहने वाले चाहे दिल से याद किया है। आप कहीं भी हो, जहाँ भी हो, जल्द से जल्द फ़ोन उठाइए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपको। मिस्टर बबलू जी, पिकअप द कॉल।